हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल लाइफ चेंजिंग प्रेडिक्शंस पर। यहीं पर दोस्तों यहाँ पर मिडल ऑर्डर से आप लोगों को हिल्टन कार्टराइट, ग्लेन मैक्सवेल एंड देन दोस्तों विकेट कीपर बल्लेबाज निकोलस पूरन दिखेंगे। फिर अगर हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको पता ही है कि पिछले मैच में मेडिसन को चोट लग गई थी दोस्तों, उनकी जगह पर निक लार्किन आपको खेलते हुए दिख जाएंगे। फिर दोस्तों यहाँ पर बेंडंग होंगे। वहीं पर दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में एडम जैम्पा की वापसी हो गई है, तो दोस्तों आपको वो खेलते हुए दिखेंगे आज के मैच में। और साथ में दोस्तों लाइम हैचर होंगे, बिली स्टानलेक होंगे एंड जहीद खान होंगे। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने आप लोगों को यहाँ पर दोनों ही टीमों की प्रेडिक्टेड प्लेइंग 11 बताई है। तो दोस्तों अब चलते हैं ड्रीम 11 के पार्ट पर। तो जैसे कि गाइस आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि होबार्ट हरिकेन्स का मैच है मेलबर्न स्टार्स के साथ में। तो दोस्तों हमारी जो टीम 1 रहेगी उसमें कोई भी टीम अगर पहले बैटिंग करती है तो आप लोग ये टीम डाल देना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता दोस्तों, क्योंकि हम लोगों ने दोनों ही टीमों से दो फास्ट बॉलर ले लिए हैं। तो दोस्तों जैसे कि हमारे पास यहाँ पर 2 फास्ट बॉलर होंगे होबार्ट हरिकेन्स से नेथन एलिस एंड राइली मेरेडिथ। यहाँ पर दोस्तों हम लोगों ने 2 फास्ट बॉलर यहाँ पर ले रखे हैं मेलबर्न स्टार्स से, जैसे कि दोस्तों लाइम हैचर एंड साथ ही में बिली स्टानलेक। अगर हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से हम लोगों ने यहाँ पर बेन मैकडरमोट लिए हैं। साथ में दोस्तों बैटिंग सेक्शन से डेविड मलान एंड हिल्टन कार्टराइट ले रखे हैं। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करते हैं दूसरे बैटिंग सेक्शन से, तो दोस्तों हमारे पास यहाँ पर टीम डेविड भी होंगे। वहीं पर अगर हम तो देखें दोस्तों यहाँ पर मिडल ऑर्डर से, तो दोस्तों हमारे पास डाक्सी शॉट, मार्कस स्टोइनिस एंड ग्लेन मैक्सवेल होंगे, जहाँ पर दोस्तों कैप्टन हमारे डाक्सी शॉट रहने वाले हैं। वहीं पर दोस्तों वाइस कैप्टन हम लोगों ने मार्कस स्टोइनिस को बनाया हुआ है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों टीम 2 की, जिसमें दोस्तों अगर पहले यहाँ पर होबार्ट हरिकेन्स बैटिंग करने आती है और दोस्तों हो जाता है उनका मिडल ऑर्डर ढेर। तो दोस्तों ऐसे में होबार्ट से हमारे पास जो मिडल ऑर्डर से 4 प्लेयर होंगे, तो दोस्तों वो रहेंगे टिम डेविड, पीटर हैंड्सकॉम्ब, कॉलिन इनग्रम एंड साथ ही में दोस्तों नेथन एलिस। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करते हैं मेलबर्न स्टार्स की बॉलिंग की, तो दोस्तों मेलबर्न से हमारे पास जहीद खान होंगे, बिली स्टानलेक रहेंगे दोस्तों, एडम जैम्पा होंगे और साथ ही में दोस्तों मार्कस स्टोइनिस होंगे। वहीं पर दोस्तों हम लोगों ने टॉप ऑर्डर से 3 बल्लेबाज ले रखे हैं, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर हिल्टन कार्टराइट होंगे और साथ में दोस्तों यहाँ पर हमारे पास आंद्रे फ्लेचर होंगे। और मार्कस स्टोइनिस आपको पता है ओपन करते हैं दोस्तों आंद्रे फ्लेचर के साथ में। तो दोस्तों ऐसे में हमने विकेट कीपर बल्लेबाज निकोलस पूरन भी ले लिए, जो कि हमें विकेट कीपिंग से पहुंच देंगे। तो दोस्तों इस टीम में हमारे कैप्टन होंगे मार्कस स्टोइनिस। यहाँ पर दोस्तों वाइस कैप्टन हम लोगों ने आंद्रे फ्लेचर को बना रखा है। अब बात करते हैं दोस्तों बिल्कुल इसकी अपोजिट टीम की, जिसमें दोस्तों अगर मेलबर्न स्टार्स पहले बैटिंग करती है और हो जाता है दोस्तों उनका टॉप ऑर्डर ढेर। तो दोस्तों ऐसे में मेलबर्न स्टार्स से हमारे पास जो यहाँ पर मिडल ऑर्डर में 4 प्लेयर होंगे, तो दोस्तों वो रहेंगे यहाँ पर निकोलस पूरन, निक लार्किन, हिल्टन कार्टराइट एंड देन दोस्तों ग्लेन मैक्सवेल। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन की होबार्ट हरिकेन्स के, तो दोस्तों हमारे पास यहाँ पर होंगे राइली मेरेडिथ, नेथन एलिस, संदीप लमिछाने एंड देन दोस्तों स्कॉट बोलैंड। वहीं पर अगर अब बात करें दोस्तों यहाँ पर बैटिंग सेक्शन की, दोस्तों हम लोगों ने टॉप ऑर्डर के 3 बल्लेबाज ले रखे हैं, जैसे कि दोस्तों डाक्सी शॉट एंड बेन मैकडरमोट ओपन करते हैं आप लोगों को दिखेंगे। वहीं पर दोस्तों 1 डाउन हम लोगों ने डेविड मलान भी अपनी टीम में रख लिए हैं। तो दोस्तों इस टीम में कैप्टन हमारे डाक्सी शॉट रहेंगे। यहाँ पर दोस्तों वाइस कैप्टन हम लोगों ने बेन मैकडरमोट को बना रखा है। अब हम बात करते हैं दोस्तों अपनी टीम 4 की, जिसमें हम लोग 4 टॉप प्लेयर, 4 गुड प्लेयर एंड देन दोस्तों 3 एवरेज प्लेयर लेते हैं। तो दोस्तों इस टीम में जो हमारे 4 टॉप प्लेयर रहेंगे, उसमें से दोस्तों जो 2 टॉप प्लेयर होंगे मेलबर्न स्टार्स से, तो दोस्तों वो हमारे पास रहने वाले हैं यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल एंड साथ ही में दोस्तों एडम जैम्पा। अगर हम बात करते हैं दोस्तों 2 टॉप प्लेयर की यहाँ पर होबार्ट हरिकेन्स से, तो दोस्तों वो हमारे पास यहाँ पर रहेंगे डेविड मलान एंड डाक्सी शॉट। अब हम बात करें दोस्तों अगर इस टीम में 2 गुड प्लेयर की, दोस्तों यहाँ पर मेलबर्न स्टार्स है, तो दोस्तों हमारे पास रहेंगे यहाँ पर निकोलस पूरन एंड साथ ही में आंद्रे फ्लेचर। अब हम बात करते हैं दोस्तों 2 गुड प्लेयर की यहाँ पर होबार्ट हरिकेन्स है, तो दोस्तों वो हमारे पास रहने वाले हैं कॉलिन इनग्रम एंड साथ ही में दोस्तों संदीप लमिछाने। अब हम बात करते हैं दोस्तों 3 एवरेज प्लेयर की, जो कि इस टीम के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट भी होते हैं। तो दोस्तों हमारे पास यहाँ पर 3 जो एवरेज प्लेयर रहेंगे, वो रहेंगे दोस्तों यहाँ पर हिल्टन कार्टराइट, यहीं पर दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पर ले रखे हैं लाइम हैचर एंड साथ ही में दोस्तों राइली मेरेडिथ। तो दोस्तों इस टीम में जो हमारे कैप्टन होंगे वो हिल्टन कार्टराइट होंगे। यहाँ पर दोस्तों वाइस कैप्टन हम लोगों ने यहाँ पर आंद्रे फ्लेचर को बना रखा है। अब बात करते हैं दोस्तों हम लोग अपनी माई परफेक्ट 11 टीम की, जिसमें हम लोग कोई भी स्टैट्स वगैरह को माइंड में नहीं रखते हैं। जो दोस्तों जो भी हम लोगों को लग रहा होता है हम उस बेसिस पर बनाकर अपनी टीम डाल देते हैं। तो दोस्तों इस टीम में हमारे पास विकेट कीपिंग सेक्शन से 2 बल्लेबाज होंगे दोस्तों बेन मैकडरमोट एंड निकोलस पूरन। यहाँ पर दोस्तों बैटिंग सेक्शन से हम लोगों के पास होंगे यहाँ पर डेविड मलान, कॉलिन इनग्रम एंड साथ ही में दोस्तों हिल्टन कार्टराइट। अब हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन की, तो दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से हमारे पास डाक्सी शॉट रहेंगे और यहाँ पर दोस्तों होंगे ग्लेन मैक्सवेल। वहीं पर दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से हमारे पास राइली मेरेडिथ होंगे एंड साथ ही में दोस्तों लाइम हैचर, बिली स्टानलेक एंड हम लोगों ने एडम जैम्पा भी ले रखे हैं। तो दोस्तों इस टीम में हमारे कैप्टन जो होंगे वो होंगे दोस्तों डाक्सी शॉट। वहीं पर दोस्तों वाइस कैप्टन हम लोगों ने ग्लेन मैक्सवेल को बनाया हुआ है। तो दोस्तों इस तरीके से ये है मेरी प्रिडिक्शन दोस्तों यहाँ पर मेलबर्न स्टार्स वर्सेस होबार्ट हरिकेन्स के मैच की।
आशा करता हूँ आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। वहीं पर दोस्तों बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को इजीली मिल जाए। तो दोस्तों मेरी वीडियो पूरी देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद। तो मिलते हैं गाइस फिर अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।